एलेक्स ब्रेड जैम खाना है? मिक्स फ्रूट खाएगा? बोलो, दे दूँ ना उसको, ये खा सकता है इतना, तो थोड़ा सा ही है, जरा सा है। एलेक्स ब्रेड जैम खाएगा? खाओ। कैसी है? क्या खा रहा है एलेक्स? कहाँ बैठा है एलेक्स? सर पे बैठा हुआ है। अब बनाना खा ले, आओ आ जा, प्लेट पे आ जा, कम। Who's a good boy? Alexi is a good boy. यहाँ बैठा, खा ले, हाँ। खा ले। एलेक्स बनाना, बनाना खा ले। कम है, आ जा, लो।